अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल, वेलकम टू जलावाम बर्ड्स। फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं आप छैना डव। इससे पहले हम लोगों ने वीडियो बनाई थी जिसमें हम लोगों ने कहा था कि हम इसके लिए कुछ नया ट्राई कर रहे हैं, जिसमें देखेंगे इंशाल्लाह क्या रिज़ल्ट होता है। तो ये आप देख सकते हैं, ये देखें जहाँ पे ये जो 3 डव बैठे हुए हैं सामने आपको नज़र आ रहे होंगे। तो ये जो है ना वो नेस्ट वो जगह होती है जहाँ पे ये मतलब खुले में बैठते हैं, जैसे किसी चन्नी में या किसी ऐसे जगह पे। फिर यहाँ पे रश काफ़ी ज़्यादा होता है। और जो हमने तरीका ईजाद किया हुआ है, ये देखें यहाँ पे एक बैठा हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं आप इस दीवार के जो है ना छोटे से गड्ढे में। और सामने भी एक, ये आपको नज़र आ रहा होगा, एक वहाँ पे और एक ऊपर, वो देख सकते हैं सिंगल सिंगल बैठे हुए हैं। और इस तरह यहाँ पे अगर मूव करें हम तो यहाँ पे 2 अंडे हैं। इट मीन्स एक ही जो है ना बर्ड ने यहाँ पे अंडे दिए हुए हैं। और ऊपर यहाँ पे, और यहाँ पे जो है ना मैंने आज एक चीज़ नोट की, यहाँ पे मेरे ख्याल से 2 बच्चे निकले हुए माशाल्लाह। ये देख सकते हैं, ज़रा इसको मैं उठा लेता हूँ इसको। ये देख सकते हैं आप, ये देखें यहाँ पे माशाल्लाह 2 बच्चे हैं। और ऊपर भी इस उसमें जो है ना एक बैठा हुआ है और उसके नीचे एक बच्चा है। यहाँ पे एक रेड डव है और उसके साथ दूसरा इसका मेल फीमेल साथ में बैठे हुए हैं। यहाँ पे एक डव बैठा हुआ है, तो ये देख सकते हैं आप। और सामने जो है ना आपको कैट भी नज़र आ रहा होगा, लालची किस्म का एक कैट है, बस हर दिन अपने लिए एक डव मांग रहा होता है। तो ये देख सकते हैं आप। फ्रेंड्स, आप लोगों से वीडियो शेयर करने का मकसद ये था। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमने सेटअप लगाया हुआ है। ये जो छैना डव है, इसमें जो है ना ख़ास इसमें एक फ़ाल्ट होती है, एक ऐसी फ़ाल्ट जो काफ़ी ज़्यादा जो है ना लोगों को तंग कर रहा होता है। वो फ़ाल्ट ये है कि यहाँ पे जो है ना अंडे कसरत से होते हैं, जैसे 10 अंडे 8 अंडे एक ही जगह पे, एक ही चन्नी में 8 से 10 अंडे। तो ये चीज़ जो है ना मैंने ख़त्म करने के लिए कुछ ये नया फार्मूला ये ईजाद किया, और इसमें जो है ना मैंने ये तरीके ईजाद किए। तो एक अंदाज़े के हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी कारामद जो है ना एक्सपीरियंस रहा है। ये देखो ऊपर यहाँ पे जो है ना आपको नज़र आ रहा होगा, ज़रा मैं क्लियर करके यहाँ से आपको दिखाऊं तो दोस्तों आपको ये नज़र आ रहा होगा, यहाँ पे 2 डव सामने बैठे हुए हैं अलग अलग, देख सकते हैं आप। थोड़ा सा लाइटिंग का मसला है। और इस तरह यहाँ पे अंडे हैं, आप सामने देख सकते हैं। मैं ज़रा जूम इन करता हूँ यहाँ पे, ये देख सकते हैं आप 3 अंडे हैं। तो हो सकता है एक फीमेल ने भी यहाँ पे अंडा दिया होगा। इसी तरीके से ये जो है ना आपको, क्योंकि शाम का टाइम हो रहा है, कुछ कॉलोनी में लाइटिंग का मसला था, तो मैंने यहाँ पे मोबाइल का लाइट जलाया हुआ है। तो आप देख सकते हैं, ये आप देखें सामने, तो कुछ ना कुछ काम दे रहा है दोस्तों। इसका ये फ़ायदा है, देखें ये जो आपको सामने नज़र आ रहा है, यहाँ पे पानी और यहाँ पे दाना। अभी दाने वाले उसमें जो है ना मैंने दाना डालना है, अगर इसमें नहीं तो यहाँ पे आप लोगों को दिखा सकूँ, ये देखें आप, कंगनी और चावल जो जावा से जो बचे हुए थे मैंने यहाँ पे डाल दिए, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। और इनके लिए अभी फ्रेश दाना भी डाल दूँगा। तो यहाँ पे अब जब आप कॉलोनी में लगाएंगे, ये फ़ायदा होगा कि एक जगह पे 24 घंटे में एक मरतबा आप दाना पानी कर सकते हैं, और साथ में जितना ब्रीड आएगा बस उसी का शुक्र बंदा अदा करे, और उसी से जो है ना जो इंसान के नसीब होगा वही होता है। तो दोस्तों ज़्यादा जो है ना डव वैसे लोग लगाते हैं, कोई 100 पेयर लगाता है, कोई 80 पेयर लगाता है, फिर अलग अलग केज बाई केज में रखते हैं। फिर नुकसान ये, टाइम का नुकसान, साथ में ये कि भाई उसका जो है ना हर उसमें केज में जो है ना अलग अलग से इनको रखना पड़ता है, ठीक है। तो बड़ा टेंशन है इसमें, ज़ाहिर है काम भी ज़्यादा, और साथ में ये कि उतना अगर जो है ना इसका रेट भी इतना आई नहीं है कि बंदा चलो उस पर इतना काम करे, ठीक है। शौक़ के हद तक चलो 1-2 पेयर बंदा रख ले तो उसमें कोई अर्ज नहीं है। यहाँ से आप देख सकते हैं सही मानों में। तो फ्रेंड्स, जब आप कॉलोनी लगाएंगे तो फिर कॉलोनी में इसका ये मसला होता है कि 3-4 जगहों पे एक साथ अंडे। तो इसके लिए मैंने पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने कहा था कि मैं कुछ इस तरह ट्राई कर रहा हूँ, देखते हैं क्या होता है। तो आप दोस्तों के सामने है, आप लोग देख लें। अगर आप लोगों को ये अच्छा लग रहा है, ये एक मेथड है जिसमें आप समथिंग चेंज आप कर रहे हैं, कुछ नया चीज़ कर रहे हैं आप, जिससे ये हो कि आपका टाइम बचत हो, जिसमें ये हो कि आप
जो है ना एक कॉलोनी में डव कॉलोनी लगाएं तो फिर ये तो बेहतरीन है ना। साथ में आपका रिज़ल्ट भी उसी तरीके से हो। देखिए फ्रेंड्स, अगर कैलकुलेशन के हिसाब से देखा जाए तो 100% जो है ना रिज़ल्ट केज में भी नहीं आता है। और रही बात उसकी क्या बोलते हैं ये कॉलोनी की, यहाँ पे 100% तो खैर रिज़ल्ट नहीं आएगा, 60 to 70% रिज़ल्ट तो इंशाल्लाह आ जाएगा। तो आप सोच लें, आप लोगों को अगर अच्छा लग रहा है तो आप लोग कॉलोनी लगाएं। और साथ में अगर इस तरह के आप लोगों की कच्ची दीवार नहीं है तो आप इस तरह करें, आप कोई ऐसे 3-4 जो है ना किस्म की चीज़ें आप लगा सकते हैं, जिसमें आप वुड से भी काम ले सकते हैं, जिसमें आप छोटे छोटे जो है ना वो लगा सकते हैं, बॉक्स टाइप के कुछ लगा सकते हैं, जिसमें ऊपर ही उबार हो उसमें, ताकि ऊपर कोई डव नहीं जो है ना 2 डव 3 डव एक साथ बैठ नहीं सकें। तो ये एक मेथड है जो ऊपर से पूरा ढका हुआ हो, तो फिर उसमें जो है ना 2 डव अक्सर बैठते नहीं हैं। तो फ्रेंड, तो हमें याद कीजिएगा, और इंशाल्लाह जो अपडेट आ रही होगी हम इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। फ़ी अमानिल्लाह।